अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। मौलवी साहब खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र सर, आप सुनाए कैसे हैं? अल्लाह का करम, अल्लाह का सर। मौलवी साहब मुबारक हो, IMF के साथ डील जो है तकरीबन सेट होने लगी है। मेरी कोशिश होती है अवाम में खुशखबरियाँ लाऊं, अवाम को मायूसी से निकालूं। गोवा के 215 अरब पे टैक्सेस लगे हैं, 215 अरब, मगर उसके बाद इंशाल्लाह पाकिस्तान जो है ना टेक ऑफ करेगा ऐसे करके, क्योंकि हमें अपने कायदीन की सलाहियतों पे यकीन होना चाहिए। ये नून लीग का वर्जन है, हुकूमत का वर्जन है, आप इस नुक्ते नजर से मुत्तफिक हैं? सर पहले पता तो लगे होंदा कि 215 अरब के टैक्स लगे ने। अच्छा, IMF कह रही है जरा इंटरनेशनल बैंक के गए, जरा यहूदियों का, अंग्रेजों का, गोरियों का बैंक के गए, कह रहे हैं तुम कर्जा दे देंगे $125 तकरीबन। अच्छा, वो तो बात तुम डिफॉल्ट नहीं करोगे, डिफॉल्ट नहीं होगे तो हुकूमत नु थैंक यू बोलो। सानू सारों का फायदा की है वो दसो ना, मुल्क डिफॉल्ट नहीं होगा? पहले हैगा, पहले हो सकता जे, इस वेले डार साहब ने रोकया होया जे, डार साहब इस मुल्क नु रोकया होया कि डिफॉल्ट होण तो। हां जी, नून लीग बेहतर है ना, मतलब है तो तुसी दसो ना सर, सानू की पता, असी ते बैठे हां, ओ मीडिया हैगा, मीडिया दे उत्ते चल जांदा है, डिटेल चलती है, दसी ओनू कह दें वाह जी वाह क्या अच्छा कर रहा, लेकिन तुसी आज तक यह नहीं समझ आई किता किन्ने चंगा है, की साडे हक च मुल्क दे हक च की बेहतर होया। सामने 90 दे एंगल ते 90 के एंगल पे इधर लाखों गरीब सफर करते हैं, ये नहीं है? बहुत अच्छा काम है, ऐ चंगा होया, बहुत अच्छा। फिर मायूसी क्यों नहीं? एक मिसाल, तुसी 5 करोड़ ला के 1 करोड़ उते ला देता है, साडे सिर ते की सान होया? ना लांदे फिर की कर लेना सी तुसी? फिर भी एहो ही, अस तो ज्यादा जलील हो जाना है। ते फिर असली ते मैं बार-बार कौम नु कहना शुक्रिया अदा करो जो भी मिल जाए। किन्ना शुक्रिया अदा करिए सर, दीन का केड़ा कायदीन है? अच्छा, नून लीग PDM ਤੁਹਾਡੀ ਕਾਇਦੀਨ ਹੈਗੀ ਏ, ਅਸੀਂ ਇਸ ਟਾਈਮ ਨੂਨ ਲੀਗ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰੀਏ ਕਿ ਉਹਨੇ ਸਾਡੇ ਮੁਲਕ ਆਸੇ ਕੋ ਬਿਹਤਰ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਆ ਡਿਫਾਲਟ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਚਾਇਆ। ਉਹ ਆਖਣ ਦੇ ਕਰੋ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ, ਕਰਕੇ ਕਰੋ, ਕੋਈ ਸਮਝ ਆਵੇਗੀ ਤੇ ਸਾਰੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਾਂਗੇ। ਇਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਨ ਦੇ ਚੱਕਰਾਂ 'ਚ ਨਹੀਂ ਆਏ, ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰ ਦੋ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰੀਏ, ਕੋਈ ਸਮਝ ਵੀ ਤੇ ਆਵੇ। ਮੁਲਕ ਡਿਫਾਲਟ ਹੋਣ ਤੋਂ ਕਿੰਨੇ ਬਚਾਇਆ? ਕਾਇਦੇ ਆਜ਼ਮ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲੀ ਜਿੰਨਾ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਬਣਾਇਆ ਸੀ ਡਿਫਾਲਟ ਹੋਣ ਤੋਂ। ਅੱਛਾ, ਮੁਲਕ ਨੂੰ ਐਟਮੀ ਕੂਵਤ ਕਿੰਨੇ ਬਣਾਇਆ? ਐਟਮੀ ਕੂਵਤ ਮੇਰਾ ਹਾਲ ਮੀਆਂ ਮਮਨ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਨਹੀਂ, ਡਾਕਟਰ ਕਦੀਰ ਸਿੰਘ ਹੈ, ਡਾਕਟਰ ਕਦੀਰ ਹੈ ਨਾ ਮੁੰਡਾ, ਧਮਾਕੇ ਕਿੰਨੇ ਕੀਤੇ ਨੇ? ਉਹ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਅਗਰ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਨਾ ਕਰਦਾ ਧਮਾਕੇ ਫੇਰ ਕੀ ਹੋ ਸਕਦਾ? ਨਹੀਂ, ਮੁਲਕ ਸੀ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤੇ, ਬਾਰਡਰ ਤੋਂ ਹੋਰਾ ਕੀਤੇ ਨੇ। ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਨਾਰਕਲੀ ਵੀ ਇੱਕ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਇੱਕ ਸ਼ਾਲਮੀ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਦਾਤਾ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜਾ ਹੋਇਆ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਸੁਣਿਆ ਕਿ ਉਹਦੇ 'ਚ ਹੱਥ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸੀ, ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਬੰਦਾ ਜੀ, ਸਾਡੀ ਦੁਆ ਹੈ ਜੀ ਉਹ ਮੁਲਕ 'ਚ ਵਾਪਸ ਆਵੇ, ਔਰ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਉਹ ਕਦਮ ਇਸ ਧਰਤੀ ਰੱਖਣ, ਉਸੇ ਟਾਈਮ ਰੂਹ ਨਿਕਲ ਜਾਏ ਤਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਖੁਸ਼ ਹੋਈਏ, ਉਹ ਇਸ ਮੁਲਕ 'ਚ ਮਰਨ ਉੱਥੇ ਨਾ ਮਰ ਜਾਣ, ਸਾਨੂੰ ਡਰ ਰਹੇ ਔਰ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹਾਂ, ਅਗਰ ਉੱਥੇ ਮੌਤ ਆ ਗਈ ਨਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ, ਇੱਥੇ ਮਰੇ ਆ ਗਏ ਲਾਹੌਰ ਏਅਰਪੋਰਟ ਤੇ ਕਰਾਚੀ, ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਸਾਹਿਬ। ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਹੋਸ਼ 'ਚ ਹੈਗੇ ਹੋ? ਸਰ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵਿਆਹ ਦਾ ਦੇਖੋ, ਮੈਂ ਵੀ ਟਿੰਡ ਕਰਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਲਈ, ਮੈਂ ਆਪ ਚਾਹੁੰਦਾ ਗੰਜਾ ਹੋ ਜਾ, ਆਇਆ ਸ਼ੁਰੂ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੁਭ ਸ਼ੁਭ ਬੋਲੋ, ਇਹ ਆਪਣੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਵਾਪਸ ਲਵੋ। ਸਰ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਵਾਪਸ ਲੈਣਾ ਵਾ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਉਹਨੂੰ ਕਲਮੇ ਵਾਲੀ ਮੌਤ ਦੇਣ ਔਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਣ, ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਰੱਖਦੇ ਦੇਣ, ਇਹ ਮੇਰੀ ਦੁਆ ਹੈ ਦਿਲੀ ਹੋਵੇ। ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਦੁਆ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਮੰਗਦੇ? ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਉਹਦੀ ਹੈ ਕੀ ਵਿਚਾਰੇ ਦੀ, ਜਾਂ ਜੇਲ ਤੇ ਜਾਂ ਉਹ ਤਾਂ ਬਾਹਰ ਦੇ ਮੁਲਕ, ਉਹਦਾ ਬਿਹਤਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਉਹਦਾ ਮਜ਼ਾਰ ਬਣ ਜਾਏਗਾ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਮਜ਼ਾਰ ਵੀ ਉਸ ਮੋਟਰਵੇ ਤੇ ਬਣਾਉਣ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੇ ਖੁਦ ਬਣਾਇਆ ਸੀ, ਜੰਪ ਦਾ ਜੰਪ ਬਣ ਜਾਏਗਾ, ਨਾਲ ਹੀ ਟਿਕਟ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਏਗੀ, ਕਰੋੜਾਂ ਰੁਪਇਆ ਸਰ ਇਕੱਠਾ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਦੇਖੋ ਸਾਡੇ ਵਰਗਾ ਗਰੀਬ ਮਰ ਜਾਏ ਨਾ ਕੋਈ ਮੁੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਇੱਥੇ ਜਾਣਗੇ ਦਫਨਾ, ਉਹ ਅਮੀਰ ਤਰੀਨ ਬੰਦਾ, ਹਰ ਗੱਡੀਆਂ ਲੰਘਦੇ ਆ 100 ਸੱਟੇ 200 ਸੱਟੇ, ਕਰੋੜਾਂ ਰੁਪਇਆ ਤੁਹਾਡਾ ਇਕੱਠਾ ਹੋਏਗਾ ਰਬਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮਰਨ ਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਜ਼ਾਰ ਤੇ। ਅਗਰ ਅੱਲਾ ਨਾ ਕਰੇ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਤਸੱਵਰ ਕਰਦਾ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਕਿਆਮਤ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇਵੇ ਤਾਂ ਕਿ ਮੁਲਕ ਦੀ ਕਰੇ ਉਸਤਾਦ ਜੀ, ਖੁਦਾ ਦਾ ਖੌਫ ਕਰੋ, ਇਹ ਕੋਈ ਅੱਲਾ ਦਾ ਵਲੀ ਕੋਈ ਗੋਸ ਕੁਤਬ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਸਰ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਵੇਖ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਲੀ ਨਹੀਂ ਯਾਦ ਆਉਂਦਾ? ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਵਲੀ ਯਾਦ, ਅਸੀਂ ਉਹ ਵਲੀਆਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਨੇ ਆ, ਇਹ ਵਲੀ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਦੁਆ ਕਰੋ ਅੱਲਾ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਚੁੱਕ ਲਵੇ, ਵਲੀ ਯਾਦ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਬਹੁਤ ਯਾਦ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਪਰ ਸਰ ਸਾਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਕਿ ਇਹ ਜਿੰਨੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਫਲਾਂ ਦੇ ਰੇਟ ਹੈ ਸਾਹਮਣੇ, ਰੇੜੀਆਂ ਲੱਗੀਆਂ, ਪਤਾ ਕਰੋ ਤੁਹਾਡੀ ਸੋਚ ਗੁੰਮ ਹੋਈ, ਚੌਸਾ ਅੰਬ ਇੰਨਾ ਸੋਹਣਾ ਮਿੱਠਾ 140 ਰੁਪਏ ਕਿਲੋ ਮਿਲਦਾ ਸੀ, 280 340 360 ਤੱਕ ਕੀ ਕਸੂਰ
नहीं नहीं साडा कसूर है, असी अंब महंगा किया, असी गंदम का स्टॉक ब्लॉक करके अं रेट बधाने ए 500 रेट बढ़ाते पिछले 5000 तुन देंगे ने। आटा 2200 रुपए का होया थैला, दुकानदार ने की किया 3000 3200 3400 3500 तक थैला दिता। कसूर तो साडा होया ना, मैं फिर भी मेरा नुकता नजर है और ताडा बिल्कुल ठीक, उन्होंने कोई कसूर नहीं है। सर अगर तुम गोरमेंट मुलाजम हो ना, अल्लाह की कसम अगर तुम हक तो हो गए, एक भी फड़ोगे ना चार बंदे डरन गए, इतने मैंने हूं ही आ गया पुलिस वाला फड़ लवे, मैं उन्होंने 500 रुपया देना, उन्हें कहना ओके जाओ कारी साहब। हमें मैं क्या कुड़ी फड़िया जाए उन्हें 1000 रुपया ले लेगा। साडे मुल्क की सब तो बेहतरीन जिहड़ी चीज़ है पुलिस है, और पुलिस वर्गा कोई हो भी नहीं सकता, मैं उन्हें तारीफ करना। देखो जी मैं जो जेल च सड़ा मरांगा, मेरे को शराब की बोतल या कोई लड़की 1000 2000 लै कहते जाओ कारी साहब याशी करो। I don't shoot without family, I connect to everybody. I am so cute and beautiful mall visa. नहीं तो मैं सही गल दस रहा, असि तो अपनी पुलिस नू सलूट करने इस गल तो करो सलूट सारे पुलिस वालों नू सलूट है। तुहानू अल्लाह पाक ता क्यामत जिंदगी दे कि तुसी 500,000 पिछे सानू छड्ड देंदे हो, ताडी मेहरबानी सर। कोई फायर करता फड़िया जाए तो 4 ले लेंगे, स्पीकर चौके ला आए तो 1000 ले लेंगे, कोई जुआ करा फड़िया जाए फिर ज्यादा लेंगे, फिर वह भी कट्ठे कर जुए वाले भी पैसे ला जाते हैं। वाह सदके सर फिर सलूट है। ते कोई ते कोई परची जुआ, अच्छा जुए तो हो गया, ते कोई 2 नंबर माल बेचता फड़िया जाए सब स्टैंडर्ड चीज़ा। नहीं सर अगर कोई नशावर फड़िया जाए ना, यह गल है कि उन्होंने पूरी सजा देने की कोशिश करते ने, नहीं तो 1 लाख के डील हो जाती है। 1 लाख रुपया दे दो चर्च वेचो पोडर वेचो फीम वेचो कोई मसला नहीं। मैं असी उत्थे पिछे ना पुल 3 लड़कियां फड़ लिया उन्होंने वेच दियाँ, न्यूज़ से भी चलिया ही वह औरतां ना कपड़े अजीब जी यानी पा के ना जो झुगिया टाइप बन गए उस तरह वेच दिया जी, पुलिस वाले फड़ के लै गए वह भाई 2 दिन बाद फिर उत्थे ही, यानी कि एडा सख्त साडा कानून है। मैनू यह दसो मैं जा रहा, थैंक यू सो मच मौलवी साहब, तुसी बड़ा टाइम दिता, तुसी अपनी सारी गल्लां ताड़ी मैं सुनिया ने, एक ताड़ी राय है लेकिन इस गल तो तुसी पिछे हट जाओ चंगा लगेगा, ते नवाज शरीफ की लंबी जिंदगी की दुआ मंगो, ते को अल्लाह ताला आले शरीफ यानी मियाँ मोहम्मद नवाज मियाँ मोहम्मद शरीफ रहमतुल्लाह अलैह की औलाद नू इस मुल्क की ता क़यामत की तरफ खिदमत करन की तौफीक अता फरमाए। ताड़ी ज़बान ते छाला नहीं निकलिया रहमतुल्लाह लै के लगया मियाँ मोहम्मद शरीफ इधर वेखो मियाँ मियाँ मोहम्मद शरीफ रहमतुल्लाह अलैह कहन च की हैगा जे। नहीं सर अल्लाह दी उन्हां ते रहमत होए, सारी दुनिया तो चले गए ने। सर देखो मेरी गल सुनो, कोई अच्छा काम करता है ना, आ 2 फरिश्ते बैठे नेकी वाला ते बदी वाला, ते नेकी जिहड़ा लिखदा ना वह भी फरिश्ता, जिहड़ा बदी लिखदा वह भी फरिश्ता है, उन्होंने हुक्म है लिखना वह लिख रहे ने, इस तरह ही है ना। तो असी रहमतुल्लाह अलैह उन्होंने कहने कि जिन्हें दुनिया के अच्छे काम किए, नमाज पढ़ी कुरान पढ़िया जिक्र किया, उन्होंने 2 सबूत दिए ने, हीरे वर्गे पुत्र दिए ने शबाश शरीफ नवाज शरीफ। माशाल्लाह वाकई वह हीरे ने, ऐसा हीरा ताड़ी मेहरबानी बन जाए ना साढ़े इतने। और मैं 17 साल का ही ताड़ी उम्र च गया ही, बड़िया चीज़ा खवा गया, कोई दंद कढ़ी जान दे मैं चरस वेचन दिया मर भी। लेकिन सर रहमतुल्लाह अलैह ना क्या है उन्हें वास्ते कहा जाता जो बहुत नेक लोग होंगे ने, है यह भी नेक, अगर नून मिटा दो आवाम नूं समझ आना चाहिए, लाजमी नहीं हर गल मैं ही दसा, पूरा नेक लिखो तो नून इतों विचों मिटा दो, तो नवाज शरीफ अगे लिख दौ, जो भी बनेगा यार उनका बनेगा। जो 2 पुत्र दिते ना हीरे वर्गे, हाँ जी वो बहुत अच्छे ने, बहुत नाइस ने, यकीन करो उन्हें वर्गा को दुनिया से हो भी नहीं सकता, वो पता नहीं कि ड्रम जे है ने, खाते ने पीते ने सो जाते हैं, कभी उन्होंने तुम वेख्या जी तू न्यूज़ एंकर वाले कि उन्होंने कहते हैं एंकर जे रिपोर्टा वगैरह लिखते, अच्छा सहाफी है बड़े क्यूट ये माशाल्लाह। तुसी आ मैनूं दसो तुसी अज तक उन्होंने देखिया इस मुल्क दे विच किन्नूं उन्होंने दो डोलूआं नूं किन्नूं ओए जिहड़े 2 रिछ ने नवाज शरीफ साहब दे की नाम, मैनूं तां नाम ही नहीं आंदे केरे, 2 हीरे ओ जिहड़े 2 हीरे ने डायमंड ने होंदे
ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਨੇ ਦੋ ਹਸਨ ਨਵਾਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਹੁਸੈਨ ਨਵਾਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਹਸਨ ਨਵਾਜ਼ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੜੇ ਸੋਹਣੇ ਨੇ ਪਰ ਕਰਤੂਤ ਨੇ ਸਰ ਉਹ ਇੱਥੇ ਆਉਂਦੇ ਇੱਥੇ ਮੁਲਕ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕੁਛ ਵੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕੋਈ ਛੋਟਾ ਮੋਟਾ ਕੰਮ ਕਰੇ ਪਤਾ ਤਾਂ ਲੱਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਔਲਾਦ ਸਾਡੀਆਂ ਔਲਾਦਾਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਜੰਮੀਆਂ ਅੱਛਾ ਮਰੀਆਂ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਹੋ ਨਹੀਂ ਰਹੀ ਹਮਜ਼ਾ ਸ਼ਹਿਬਾਜ਼ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਹੋ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਉਹ ਇੱਥੇ ਖਿਦਮਤ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਚੋਰੀਆਂ ਦੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਾਉਂਦੇ ਹੋ ਤੇ ਹਸਨ ਨਵਾਜ਼ ਹੁਸੈਨ ਨਵਾਜ਼ ਆਂਗੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋਗੇ ਲੋ ਜੀ ਸਾਰਾ ਮੁਲਕ ਹੀ ਸ਼ਰੀਫ ਖਾਨ ਦਾ ਲੈ ਗਏ ਨੇ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਮੰਨੋ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਮਰੀਮ ਨਵਾਜ਼ ਅਸਲ 'ਚ ਨਾ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਮੰਗੇਤਰ ਰਹੀ ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਵੀ ਮਰੀਮ ਸੀ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਹਾਂਗਾ ਹੈ ਸੋਹਣੀ ਉਹਦੇ ਰਹੀ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕੁਛ ਕਹਾਂਗਾ ਇਹ ਗੱਲ ਵਾਪਸ ਲੈਣਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੰਗ ਲਓ ਮੈਂ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇਵੇ ਲੇਕਿਨ ਚੰਦ ਮਿੰਟ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਉਤਰਦੇ ਜਾਓ ਅਸਲਾਮ।